असला वेलकम टू हनी किचन डॉट आप देख रहे हैं हनी किचन और मैं हूं आपके साथ आपका अपना शेफ शेफ हनी व्यवर्स उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे अपने आले खाना के साथ अल्लाह के हिप में होंगे आज हम आपके लिए लेकर आए हैं केक की मेन चीज स्पंज की रेसिपी स्पंज के साथ आप डिफरेंट टाइप के केक बना सकते हैं स्पंज बना के रखने क्या वजह है जब आप घर पर स्पंज तैयार करते हैं तो वो हार्ड हो जाती है केक तो यमी बनता है लेकिन अंदर से स्पंज इतनी ज्यादा हार्ड होती है कि के सारा केक का मजा खराब हो जाता है लेकिन अब नहीं होगा क्योंकि हम आपको बता रहे हैं कि आपने एकदम परफेक्ट स्पंज किस तरह तैयार करनी है जो जो इंग्रेडिएंट हम आपको बताएंगे आपने सेम वैसे ही ऐड करने हैं आप भी चाहते हैं कि स्पंज 100 परफेक्ट नरम लाइम और सॉफ्ट तैयार हो तो फिर वीडियो के लास्ट तक हमारे साथ जुड़े रहें। लेट स्टार्ट द रेसिपी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर जरूर किया करें स्पंज तैयार करने के लिए लेने हैं सिक्स एग छे अंडों को एक एक करके तोड़ना है तोड़ के पहले आप डालना एक कटोरी में फिर उसके बाद आपने अप्लाई करना है बाउल में आपने कभी भी बाउल में डायरेक्ट एग को अप्लाई नहीं करना जब आप बेकिंग कर रहे हैं क्योंकि एग ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं तो आप डायरेक्ट अप्लाई नहीं करेंगे पहले एक ब्रेक करेंगे तोड़ के इस तरह किसी कटोरी में डालें और फिर अप्लाई कर दें बाउल में अगर एक भी एग खराब हुआ तो आपके सारे एग को ख़राब कर देंगे इसीलिए आपने ये एहतियात लाजमी करनी है केक दो तरह के होते हैं एक नॉर्मल केक जिसको आप बनाते हैं और सर्व कर देते हैं यानी कि के रेडी केक तैयार करते ही सर्व कर दें जैसा कि के फ्रूट केक ब्राउनी वगैरह और दूसरा केक पहले स्पंज तैयार होती है और फिर उसके बाद केक तैयार होता है इस केक को ठंडा करके सर्व करते हैं और जो नॉर्मल केक है आप उसको गर्म भी सर्व कर सकते हैं और ठंडा भी सर्व कर सकते हैं दोनों तरीके से केक बनते हैं और जौन सा केक आप स्पंज के साथ बनाते हैं स्पंज के साथ डिफरेंट टाइप्स के केक तैयार कर सकते हैं स्पंज के साथ आप वनीला केक स्ट्रॉबेरी केक मैंगो केक चॉकलेट केक चीज केक बहुत सारे केक आप बना सकते हैं स्पंज के साथ छह अंडे तोड़ के डाल लिए हैं बाउल में अब अंडे और जर्दी को एक जान करना है जर्दी के ऊपर तीन से चार लेयर रखे हैं अल्लाह पाक ने वाइट कलर के और उसके अंदर जर्दी को महफूज किया है अब जर्दी और सफ़ेदी को आपने एक जान करना है अंडा कुदरती तौर पर एक फुल प्रोटीन है अगर इसको एक मखसूस टेम्परेचर मिल जाए तो अल्लाह पाक ने इसके अंदर एक जिंदगी दे रखी है एग प्रोटीन का एक बेस्ट सोर्स है एग को बेक करते हुए चार मिनट हो चुके हैं इस टाइम पर बेटर का स्विच करना है और देखिए एग इस टाइम पर फोमे फॉर्म में आ चुके हैं अब इसमें ऐड करनी है शुगर शुगर दानेदार शुगर ऐड करनी है आइसिंग शुगर ऐड नहीं करनी या तो आप शुगर को पीस के ऐड कर लें या फिर दानेदार शुगर ऐड करनी इस तरह थोड़ी-थोड़ी शुगर डालनी है और इस तरह वेट करते रहना है ताके शुगर भी डिजॉल्व हो जाए और एग प्रॉपर कॉमी फॉर्म में आए जिसको हम बोलेंगे स्पंज शुगर शुगर ऐड ऐड है 125 ग्राम शुगर करने के बाद दो मिनट के लिए अच्छे से बीट करना है ताकि जो शुगर ऐड की है कोई भी दाना ना रहे सारी शुगर डिजॉल्व हो जाए दो मिनट हो चुके हैं शुगर और एग इस टाइम पर स्पंज बन चुके हैं बस अब इसमें ऐड करेंगे मैदा और बेकिंग पाउडर जब आप स्पंज तैयार कर रहे हैं स्पंज में मैदे का इस्तेमाल कम होता है लेकिन नॉर्मल केक में मैदे का इस्तेमाल ज़्यादा होता है ये दो डिफरेंट चीज़ें हैं केक एक आप नॉर्मल केक तैयार कर रहे हैं और एक स्पंज के साथ केक तैयार कर रहे हैं जब आप नॉर्मल केक तैयार कर रहे हैं वहां पे मैदे का इस्तेमाल ज़्यादा है लेकिन स्पंज में मैदे का इस्तेमाल बहुत कम है 150 ग्राम मैदे का इस्तेमाल करेंगे और मैदे को छान के ऐड करना है ड्यूरिंग कुकिंग आप अपनी प्रेजेंटेशन टेबल नीट एंड क्लीन रखा करें कोशिश किया करें कि जब भी आप कोई भी फूड तैयार कर रहे हैं तो हाईजेनिक फूड तैयार करें और स्पेशली जब बेकिंग के कोई भी आइटम तैयार करते हैं तो फिर तो आपने बार बार एक काम लाजमी करना है कि अपनी प्रेजेंटेशन टेबल को नीट एंड क्लीन रखेंगे जितना नीट एंड क्लीन अपनी प्रेजेंटेशन टेबल को रखेंगे उतना ही हाइजेनिक फूड तैयार करेंगे प्रेजेंटेशन टेबल साफ करने के बाद हैंड को किया है अच्छे से वॉश हैंड भी लाजमी वाश करने हैं पता चले प्रेजेंटेशन टेबल साफ करके और स्टार्ट कर दें अब मैदे को ऐड करना है और मैदे को स्टेनर के साथ स्टेन लाजमी करना है मैदा 150 ग्राम बेकिंग पाउडर 15 ग्राम वन एंड हाफ टेबल स्पून अब यहां पर आपने मशीन का इस्तेमाल नहीं करना बीटर के साथ बीट नहीं करना सेप्चूला लेना है या तो आप सेप्चूला लें सेप्चूला नहीं है तो फिर कोई बड़ा चम्मच लें उसके साथ मिक्स करना है अगर आपने मशीन का इस्तेमाल किया तो ये जो स्पंच वाला टेक्सचर आया हुआ है ये खत्म हो जाएगा फोमी टेक्सचर है इसको बरकरार रखने के लिए आपने सेपच्चूले के साथ फोल्ड करना है दो मिनट के लिए हमने सब के साथ इस तरह फोल्ड किया है टाइम पर फाइनली स्पंज का बैटर रेडी है अब इसको मोल्ड में डालकर तैयार करते हैं स्पंज मोल्ड को कर लिया है ग्रीस आयल या बटर के साथ ग्रीस करके रख दिया इसमें बटर पेपर अब ऐड कर देते हैं बैटर बैटर को शेप कर दिया है मोल्ड में और सब के साथ ऊपर से कर देंगे स्प्रेड स्प्रेड करने के बाद आपने एक से दो दफा मोल्ड को इस तरह उठा के इस तरह प्रेस करना है ताकि बैटर प्रॉपर मोल्ड में फैल जाए ओवन को ऑलरेडी हमने प्री हीट होने लगा दिया था 250 डिग्री सी पर 40 मिनट हो चुके हैं प्री हीट होते हुए अब 20 मिनट के लिए 180 डिग्री सी पर स्पंज को कर लेंगे बेक। स्पंज को आप अगर ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो इसी क्वांटिटी को इसी हिसाब से बढ़ा सकते हैं ज़्यादा क्वांटिटी में आप स्पंज तैयार कर रहे हैं तो फिर जो जो इंग्रेडिएंट जिस क्वांटिटी में हमने डाले हैं आप दो गुना चार गुना गुना भी कर सकते हैं ओवन प्री हीट है, बैटर को रख देते हैं ओवन में 20 मिनट के लिए 180 डिग्री सी पर बेक कर लेते हैं चले जी मिलते हैं 20 मिनट के बाद स्पंज को बेक होते हुए 20 मिनट हो चुके हैं ओवन को करते हैं ओपन और निकाल लेते हैं स्पंज को देखे विवर फाइनली इस टाइम पर स्पंज तैयार है आप इसके साथ डिफरेंट टाइप्स के केक बना सकते हैं आप चाहें तो चीज केक वनीला केक स्ट्रॉबेरी केक चॉकलेट केक पाइन केक डिफरेंट टाइप्स के केक इसी स्पंज के साथ तैयार होते हैं Well, आप चाहते हैं हमारी तमाम आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचे तो फिर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ अपने और अपने अहले खाना का ख्याल रखिएगा